हेलो फ्रेंड्स, संगीता कुकिंग चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ जो सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। मैं आज एक ही चीज़ से 2 किस्म की रेमेडी बना के आप लोगों को दिखाऊँगी। तो चलिए इसे बनाना देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैं 250 ग्राम अदरक ली हूँ। इसको धोकर अच्छे से साफ़ कर ली थी कि इसका सारा डस्ट निकल जाए, और इसे पोंछ ली हूँ। अब चल रही हूँ गैस की तरफ। गैस पे मैं एक स्टैंड रख दी हूँ, उसी पर अदरक रख के भूनूंगी इसे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है, हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है। भूनने के बाद इसका और ही असर ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए हम इसे भून कर ही इस्तेमाल करेंगे। अदरक हमारे सर्दी खांसी जुकाम और शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। और मेरी अदरक देखिए अच्छे से भुन गई है। अब इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा हो गया है। अब इसे चाकू की सहायता से इसके सारे छिलके उतार लेंगे, और इसी तरह सारे छिलके उतार कर तैयार कर लेंगे। और देखिए मैंने सारे छिलके उतार लिए हैं। अब इसे धो लेंगे, और मैंने इसे धोकर ही रख ली हूँ। अब इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लूँगी। मैंने सारा काट लिया है। अब चल रही हूँ इसे पीसने के लिए। एक मिक्सी जार ली हूँ, उसी में सारा ये डाल दूँगी अदरक के टुकड़े। और एक 10 से 15 काली मिर्च है, और 5 लौंग है, और 1 इंच अदरक है। ये सब भी हमारे सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। अब इन सबको इसी तरह पीस लूँगी। जब पानी की ज़रूरत पड़ेगी तभी पानी डालूँगी। और देखिए मैंने एकदम फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। 2 चम्मच के करीब हमें पानी लगा था इसमें, मैं डालकर इसे पीस ली हूँ। और इधर गैस पे मैं एक कढ़ाई रख दी हूँ। कढ़ाई मेरी अच्छे से गर्म हो गई थे। अब उसमें देसी घी डालूँगी 2 चम्मच। घी अच्छे से मेल्ट हो गया। अब उसमें अदरक का पेस्ट सारा डाल दूँगी। घी भी सर्दी में हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। अब इसे हमें मीडियम फ्लेम पे भूनना है। चलाते हुए हमें 4 से 5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से भून लेंगे। और इसी में हाफ टेबल स्पून हल्दी डालूँगी, और इसको भी अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। और देखिए मेरे 5 से 7 मिनट हो गया है इसे भूनते हुए, और अच्छे से भुना गया है। अब इसमें मैं डालूँगी गुड़। मैं 200 ग्राम अदरक ली थी, उसमें ये 250 ग्राम गुड़ डालूँगी, क्योंकि इसे मीठा ही थोड़ा बनाया जाता है, क्योंकि अदरक में थोड़ी कड़वाहट रहती है, इसीलिए इसे थोड़ा मीठा ही रखेंगे। और इसे लगातार चलाते रहेंगे। देखिए चलाते चलाते गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है, और इसे हम पकाएंगे अभी थोड़ी देर और। फ्रेंड, ये सर्दी खांसी जुकाम के लिए एकदम घरेलू रामबाण इलाज है। इसे एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए ऐसे लिक्विड की तरह हमें बनाना है। इसे पकाते पकाते हमें 15-20 मिनट हो गया था, और मेरा अच्छे से पक गया है। अब इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। और देखिए मैंने मेरा एक घरेलू रेमेडी बनके तैयार हो गया है। आप इसे सुबह 1 चम्मच ले सकते हैं, बच्चों को देना है तो आधा चम्मच। अगर गर्मा के इसे आपको खाना हो तो आप गर्म करके लेंगे तो और ज़्यादा फायदा करेगा। अगर आपको इसे खाना हो तो एक प्लेट में निकालिए, उसे गर्म करिए और फिर इसे खाइए। इसे और ज़्यादा फायदा करेगा। इसे खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना कुछ टाइम तक के लिए। अगर आपको ये बच्चों को नहीं पसंद आए तो ये कैंडी बना रही हूँ, ये बच्चे तो बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। उसी में से मैंने थोड़ा सा बचा लिया था, और इसे और ज़्यादा ड्राई करूँगी। मेरा हो गया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे लगातार चलाते हुए हमें ठंडा करना है।
और देखिए मेरा ऐसे ठंडा हो गया और इकट्ठा भी हो रहा है। और हाथ में लेंगी तो ऐसे ही देखिए इकट्ठा हो रहा है, गोली की तरह बन रही है। और हमें ऐसे ही छोटी छोटी गोली की तरह एक कैंडी बना के तैयार कर लेना है सारी। ये तो बच्चे डेली मांग मांग कर खाएंगे और फ़ायदा भी है, कोई सर्दी के मौसम में ये नुकसान भी नहीं करेगा। और मैं कोकोनट का बुरादा ली हूँ, अब उसी में इसे लगा देंगे ऊपर से। इससे इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। और ऐसे ऐसे हाथों से कर देंगे जो एक्स्ट्रा है कि झड़ जाए। सारा इसी तरह बना के तैयार कर लेंगे। और देखिए मेरा सारा बना के तैयार कर ली हूँ। अब आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर कर 10 से 15 दिन के लिए स्टोर कर सकती हैं। आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकती हैं, चाहे सुबह शाम दे सकती हैं, जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। एक गोली सुबह, एक गोली शाम को दे सकते हैं। बड़े भी इसे खा सकते हैं। इससे सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। ये हमारे दादी नानी के ज़माने से यूज होता हुआ चला रहा है नुस्खा। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।